देवर जी आपका फोन बज रहा है, प्लीज फोन उठा लीजिए आप। मिस्टर देवर जी कहाँ पे हो आप? आपको कोई दिल से याद कर रहे हैं, प्लीज आप कॉल उठा लीजिए, वरना आपका कॉल कट जाएगा। मिस्टर देवर प्लीज पिक अप द कॉल। देवर जी आपको किसी ने दिल से याद किया है, प्लीज पिक अप द कॉल। देवर जी कहाँ पे हो आप? आपका कॉल बहुत ही देर से आ रहा है, प्लीज आप अपना थोड़ा सा वक्त निकाल कर कॉल उठा लीजिए, वरना कॉल कट जाएगा। देवर जी प्लीज पिक अप द कॉल।